ये मेरे प्यारे दोस्तों बाइक कैमरे की वीडियो आप लोग बकरे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले ना आज आपको बड़े बकरे दिखाता हूँ जो 10 से 11 महीने वाले हैं ना, बड़े साइज़ के और प्योर राजनपुरी बकरे माशाल्लाह से। तो वीडियो हमारे एंड तक देखते रहें, इंशाल्लाह से आपको पूरी वीडियो दिखाऊंगा। गर्मी शदीद है, कोशिश करूंगा 10 मिनट की वीडियो बनाऊँ, ज़्यादा ऊपर वीडियो नहीं बनाऊंगा। ये चाचा से जोड़ी का रेट पूछते हैं, क्या मांग चाचू दोंदे खीरे हैं? एक दोंदा एक खीरा। कितना रेट मांग रहे हैं? सही सी रेट मांग रहे हैं, जो मंडी में बता रहे हो ना वो बताना। फाइनल कितने में दोगे? अच्छा अपना नंबर बताओ। नंबर 0336 676 5033। ये नंबर इनका बता दिए मेरे प्यारे भाई। इनके साथ आप रब्ता करना चाहे आप खुद रब्ता कर सकते हैं, अपनी ज़िम्मेदारी पे, मेरी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी, ये मैं आपको बता दूं। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, तो आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं, छोटे बड़े हर साइज़ के जानवर दिखाऊंगा। इंशाल्लाह से वीडियो के साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और फेसबुक के ऊपर भी फॉलो करें। और ये लॉट भी खड़ी है मेरे प्यारे दोस्तों माशाल्लाह से। इनका भी रेट वगैरह पूछेंगे भाई से क्या मांगते हैं और कितने में देंगे। टोटल कितने हैं? 2 4 6 7 बकरों की लाट खड़ी है, 7वीं VIP और ज़बरदस्त। छोटू कितना रेट मांग रहे भाई? फाइनल कितने में दोगे? गर्मी है, गर्मी लगी हुई है, कितने में हो जाएंगे फाइनल प्यार मोहब्बत के साथ? अच्छा माशाल्लाह दोस्तों आप लोग चेक कर लें, बकरे सेल हो गए या आप लोग चेक कर सकते हैं। ये भाई चेक कर रहे हैं कि दोंदा वगैरह तो नहीं है ना, खीरे हैं ना? कहाँ से आए हो? अच्छा बाबा जी ने लिए हैं, आपने लिए हैं? आलम कहाँ से हैं बाबा जी? लइये से आए। कैसा लगा इधर आके? अच्छा अच्छी खुशी से लेके जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। हो गया बस, ठीक है माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। चाचा बताना चाहोगे कितने में लिए हैं? 75,000 के। अच्छा माशाल्लाह, एक यानी कि एक बकरा पे 75 के लिए भाई ये क्या नहीं हो चाचा, मेहरबानी चाचा। अगले बाल नहीं, हर बंदा सियाना है आजकल। अल्लाह ताला हाजी साहब के नसीब करे दोस्तों। अभी देखिए 75,000 रुपये का अभी से लेके जा रहे हैं, तो आप लोग देखें साल भर इन्होंने मेहनत भी करनी है और अल्हम्दुलिल्लाह से फिर इनको जब तैयार करेंगे ना तब आपको पता चलेगा कि क्या चीज़ें तैयार की है और कैसे बकरे तैयार होंगे। ये आप लोग खुद अंदाज़ा लगा लें। लइये के शौकीन हैं, चौक आज़म वाली साइड से आए मेरे प्यारे भाई। ये आप लोग चेक कर लें, बकरे अभी चेक करने, इन्होंने चेक करना इनका हक है मेरे भाई। ये दोस्तों साबिर भाई के आपको बकरे दिखाता हूँ, ये भी आप लोग चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से। खूबसूरत और प्यारे प्यारे बकरे हैं ये भी। ये 2 4 5 बकरे हैं, एक थोड़ा सा क्रॉस करना लेकिन बनने वाली चीज़। साबिर भाई 5 बकरों का कितना रेट मांग रहे हैं? फाइनल प्यार मोहब्बत कितने में से? हाँ वो भी 75 में बिके हैं। अच्छे बकरे वो बड़े हैं, वो बड़े बकरे थे भाई। नहीं ये अच्छे नहीं है, थोड़े उनसे नॉर्मल में क्वालिटी सेम है, लेकिन ये है कि कद में थोड़ा फ़र्क था उनमें। अच्छा मिल वैसे ना। अच्छा आपको भी दे दें, आप उसी रेट में दे दोगे? अच्छा दोस्तों ये भी कह रहे हैं उसी रेट में बन जाएंगे, लेकिन ये आप लोगों ने बताना है कि ये कितने रेट पे होने चाहिए थे। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। मैं आपको जानवर एक क्वालिटी के क्यों दिखाता हूँ, मैं कहता हूँ अच्छी चीज़ का शौक़ करो। नॉर्मल क्वालिटी वाला लोगे तो आपको मिलेगा 35,000 से लेकर 38,000 तक मेरे प्यारे भाई। वो भी तैयार हो जाता है लेकिन वो अपने पैसों में कुर्बानी पे बिकता है, ये अपने पैसों में बिकते हैं। ये इस तरह ब्रीडर बकरे होते हैं मेरे प्यारे भाई, सारे के सारे बड़े साइज़ के बकरे भी होते हैं। ये आप लोग चेक कर लें, बकरे काफ़ी खूबसूरत होते हैं और इनका रेट वगैरह भी पूछते हैं भाई उसे क्या मांगेंगे और कितने में देंगे। और ये बकरे देखें ना माशाल्लाह से मेरे भाई, काफ़ी खूबसूरत और प्यारे बकरे हैं। इनका रेट वगैरह पूछते हैं और ये टोटल कितने बकरे हैं ये आप लोग चेक कर लें। सिंगू के अंदर भी हैं, अबलग भी हैं और राजनपुरी के अंदर भी हैं। चाचू कितनी बकरे हैं टोटल है बड़े? हाँ 5 बकरे हैं, ये 11 बकरे हैं। अच्छा खुर्शीद साहब के हैं। अच्छा चाचू ये छोटों के अलावा बड़े कितने बकरे हैं? बड़े 6 का कितना रेट मांग रहे हैं? 90 हज़ार। फाइनल कितने में देंगे? 85 हज़ार रुपये में जो 6 बड़े बकरे हैं वो आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। 2 4 5 और ये वाला 6 नंबर वाला 6 बकरों का 85 हज़ार रुपये मांग रहे हैं आप लोग सामने मेरे भाई। क्वालिटी और खूबसूरती का मियार नहीं है मेरे प्यारे भाई, बात ये क्वालिटी होनी चाहिए। अच्छा यही चीज़ आपको ज़रा ये दिखाता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, रश काफ़ी ज़्यादा है। अच्छा देखिए 75 वाले डाले के अंदर सेल हो चुके हैं और वो लोडिंग भी हो गई है उनकी माशाल्लाह से। ये चाचा अल्लाह देते के बकरे हैं माशाल्लाह से, इनका रेट वगैरह लेते हैं। चाचा सारे नर हैं? दोंदे हैं, खीरे भी हैं? सारे खीरे हैं। अच्छा सबसे पहले अपना नंबर बताओ। 0336 56 30 808। अच्छा कितना रेट मांग रहे हैं इनका? जी हाँ 1,40,000 रुपये पुट्ठा से। फाइनल कितना से मांग रहे? प्यार मोहब्बत के साथ जो रब्ता करेगा उसके साथ मोहब्बत करोगे? चलो बकरे अपने दिखाते हैं चाचा। इनका नंबर आपको दे दिया मेरे भाई,
इनके साथ आप रब्ता खुद करें। बाकी क्वालिटी की बात है मेरे प्यारे भाई, मेन चीज़ जो होती है ना क्वालिटी होती है। A1 क्वालिटी जो होती है ना वो ये चीज़ होती है मेरे प्यारे दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग बकरों का मियार देखें, अल्हम्दुलिल्लाह से ज़बरदस्त चीज़ें हैं। मेरा काम था आपको दिखाना, आगे शौक़ आपने करना है, किस चीज़ का करना है नहीं करना वो आपके अपने बस की बात है, ठीक है मेरे भाई। ये नीचे से बैठ के आपको दिखाऊंगा, ये देखें काफ़ी खूबसूरत और प्यारे बकरे हैं। अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए मेरे भाई। और ये लॉट भी देख लें, 2 4 6 8 10 12 13 बकरों की लाट है माशाल्लाह से, आप लोग चेक कर सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत और प्यारे बकरे हैं, 13 के 13। ये मेरे भाई आप लोग बकरों की क्वालिटी देख लें मेरे भाई, सारे VIP बकरे हैं, ओरिजिनल बकरे राजनपुरी के अंदर हैं। और ये इनका सौदा हो रहा है, हाफिज़ निमुल्लाह साहब के पास मामू है मेरे, तो इनका सौदा हो रहा है। अभी इनसे बात नहीं करते, लेकिन आपको मैं एक आइडिया दे दूँ, ये तकरीबन आपको 40-38 की रेंज में बने ना, तो माशाल्लाह से बकरे ठीक हैं। ये बकरे भी आप लोग चेक कर सकते हैं, ये भी सारे के सारे वाइट राजनपुरी ओरिजिनल गुलाबी बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। इन बकरों की क्वालिटी देख लो और इनकी खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। इनका भी मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ मेरे प्यारे भाई, 37 से लेकर 38 हज़ार की रेंज वाले ये बकरे हैं। बाकी बात ये अल्हम्दुलिल्लाह से अच्छी क्वालिटी का जानवर हमेशा अच्छे रेट पे बिकता है, और जो नॉर्मल वाला होता है वो हमेशा नॉर्मल। ये भी अच्छे बनने वाले बकरे हैं, लेकिन हर बंदे की बस की बात भी नहीं होती कि वो 75 वाला ले या 70 वाला ले। अक्सर दोस्त यही कोशिश करते हैं कि हम 35 से लेकर 38-40 तक बन जाए बकरा, वो अपने हिसाब से बेचते हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। दोस्तों माशाल्लाह से ये भी बकरे आप लोग देखें ना, काफ़ी खूबसूरत और प्यारे बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। चारों VIP बकरे, इनका रेट वगैरह पूछते हैं, ये बाबा जी सौदा कर रहे हैं इनके साथ, ये आप लोग चेक कर लें। पहले तो गर्मी ज़्यादा थी, लेकिन अभी थोड़ी थोड़ी हवा चल रही है। बकरों की क्वालिटी आप लोगों के सामने मेरे भाई से, रेट भाई से पूछते हैं। भाई साहब कितना रेट मांग रहे हैं इनका? फाइनल कितने में दोगे? देने वाली बात। ये फाइनल 45,000। नहीं, देने वाली बात। ये फाइनल 45,000 दोस्तों ये 45 हज़ार रुपये में भाई बता रहा है माशाल्लाह से। आप लोग चेक कर लें, आपको एक अपना आइडिया दूँ ना, तकरीबन आपको 40 हज़ार रुपये में दोस्तों, जो इससे कम एक पैसा भी नहीं होगा, ये आप लोग चेक कर सकते हैं। ये देखें, ये सामने एक लॉट सेल होके जा रही है माशाल्लाह से। 2 4 6 8 बकरे लिए हैं भाई ने माशाल्लाह से, आप लोग चेक कर लें। कहाँ से आए हैं? कहाँ से? लइया से आए हैं माशाल्लाह। लइया के काफ़ी आते हैं, और वो जो बाबा जी ने भी लिए थे 75 हज़ार रुपये के, वो भी लइये से थे माशाल्लाह से। लइये के शौकीन जो होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा होते हैं। ये देखें, ये 4 बकरे जैसे खड़े हैं। अच्छा, ये लॉट आपको दिखाता हूँ मेरे भाई माशाल्लाह से, आप लोग चेक कर लेना, काफ़ी खूबसूरत लॉट है और बिल्कुल ही VIP गुलाबी बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से। ये बकरे भी 3 7 हैं, और 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 बकरों की लाड़ है। भाई से 13 बकरों का रेट पूछते हैं, क्या मांगता है और कितने में देगा। थोड़ा सा पीछे होना भाई, नाराज़ नहीं होना। ये आप लोग चेक कर लें दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। शोर शराबा वीडियो में काफ़ी ज़्यादा था, क्योंकि मंडी का काम है दोस्तों, इस वजह से। प्यारे भाई, ये 13 बकरों कितना रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने में दोगे प्यार मोहब्बत के साथ? देने वाले बात 45 हज़ार रुपये में। अच्छा, ये देखें बकरा माशाल्लाह मेरे भाई, ओरिजिनल गुलाबी तोता शेप के अंदर, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह से बाकी इस तरफ भी माल काफ़ी ज़्यादा खड़ा हुआ है। ये बड़े साइज़ के बकरे खड़े हैं, ये भी आप लोग चेक कर लें। तुम नैन मुलर खीरे हैं, सारे खीरे बकरे मेरे प्यारे भाई, कुछ 2 दांत भी हैं, कुछ खीरे भी हैं इसके अंदर भाई कह रहे हैं। ये आप लोग बकरे देखें, सारे भी है। मुलर क्या मोल मांगते हुए? फाइनल कितना में मांग रहे? अच्छा दोस्तों, लोग अक्सर क्या कहते हैं कि छोटा लेने से बेहतर है कि बड़ा बकरा ले लेना, पला पला उसके ऊपर मेहनत कम होती है। कुछ दोस्त ऐसे भी होते हैं जो बेचारों के यानी कि गुंजाइश नहीं होती, वो फिर छोटी रेंज वाले बकरे लेते हैं। बाकी यहाँ पर ये टैडी वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो। आपने मेरे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। छोटा माल भी इस तरफ बहुत ज़्यादा होता है, और माल बिक भी रहा है, ये नहीं है कि नहीं बिक रहा। अल्हम्दुलिल्लाह से माल काफ़ी ज़्यादा बिक रहा है, लेकिन हर किसी की एक अपनी चाहत है और हर किसी का अपना एक रेट है, ठीक है मेरे भाई। तो मैं वीडियो का यही करना चाहता हूँ। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।